निकल निकल। इसके साथ में आपको मुट्ठा दिया हुआ है, ठीक है ना, मुट्ठा दिया है, सेफ्टी गार्ड हो गया आपका, और ये रेंच और कार्बन, इतना सामान आपको के साथ में मिलेगा, ठीक है ना। हाँ तो मशीन हो गया, देख लीजिए मशीन अभी है, वजन का तो पता चल गया। पावर बिल्ट 1100 वाट, समझे ना, पावर बिल्ट 1100 वाट। अंकल जी